मैं इस ड्रैगन को मार डालता हूँ। अरे रुक रुक पोल्टू, मैं मेरा जादू शक्ति से पहले देख लेता हूँ इसके अंदर कौन है। पटलू इसे मत मारो, इसके अंदर तो मेरा पापा है। अच्छा ठीक है मोन्टू, अब इसके अंदर देखो कोई है तो नहीं। अरे अरे इसके अंदर तो तुम्हारे पापा है, इसको भी मत मारो। चलो मोन्टू अब इसको देखो, मुझे तो लगता है यही असली मोस्टर है। रुको रुको अभी देखता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसा चाहिए या अपने मम्मी का प्यार। जो मम्मा से प्यार करते हो वो लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट पे आई लव मम्मा लिख दो। ये क्या, इसके अंदर तो कोई नहीं है, फिर मैं इसको ही मार डालता हूँ।